अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। आज हम आप लोगों के लिए एक न्यू प्रोडक्ट लेके आए हैं जिसमें हमारे पास जो है एक मैक स्टाइल में कीबोर्ड है मैकेनिकल। और मैकेनिकल कीबोर्ड के साथ साथ इसको आपको हम फीचर इसके बताते हैं कि इसमें हमें क्या फीचर देखने को मिलते हैं। और तो मैं आपको इसका रिव्यू करवाता चलूँ। ये वीजल कीबोर्ड कीबोर्ड के नाम से है। तो ये इसको हम अनपैक करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो है वो इसका ये बॉक्स आता है। ठीक है, बॉक्स की क्वालिटी देखने में तो बहुत अच्छी लग रही है। देखते हैं अंदर हमें क्या दिखने को मिलता है। अच्छा, तो सबसे पहले हमारे पास जो है वो इसकी प्रोडक्ट के अंदर हमें कीबोर्ड देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये कीबोर्ड है हमारे पास। और ये इसका जो है मैनुअल बुक है जिसके अंदर आप इसके सारे मीडिया फंक्शंस वगैरह और सारी चीज़ें इसको देख के ऑपरेट कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा मल्टी ऑप्शन है और मल्टी फंक्शंस के साथ है। अच्छा जी, इसको उठाने के बाद हमें सबसे पहले देखने को मिलेगी इसके साथ केबल। ये इसके साथ केबल है जो इंतहाई खूबसूरत दिखने में लग रही है और क्वालिटी वाइज भी बहुत अच्छी लग रही है। अमूमन केबल्स में कनेक्टर मिलने देखने को नहीं मिलता। इसके अंदर कनेक्टर साथ लगा हुआ है जिससे इसकी स्पीड बहुत अच्छी होती है। लाइक कि अगर आप टाइप वगैरह कर रहे हैं तो इसके अंदर कोई डिले वगैरह नहीं आएगा, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगा। तो चलो जी, अगर हम इसको ऑन करते हैं, ऑन करके अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारे पास सबसे पहले इसके स्विचेस आ जाते हैं। स्विच के अंदर हमारे पास दो ऑप्शन है। अगर आप केबल के साथ लगा रहे हैं तो आप ये केबल इसकी प्लग करेंगे और इसको यूज़ करेंगे, और अगर आप इसको बगैर केबल के यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप इसको यहाँ से ऑन करेंगे और आप इसको यूज़ करें। और इसमें हमें देखने को मिलती है मल्टीपल लाइट्स, जो कि तकरीबन कोई 15 से 20 लाइट्स हैं और उनके मल्टीपल डिज़ाइन और मल्टीपल लाइटिंग के साथ है। जिसके अंदर हमारे पास जो सबसे पहले अगर मैं आपको दिखाऊं तो एक ये मल्टीपल आरजीबी लाइट आप देख रहे होंगे जो एक बहुत ही यूनिक स्टाइल के अंदर है। इसके अलावा हमारे पास जो सेकंड आती है वो एक ये कलर है। ये कलर है, ये मतलब मल्टीपल कलर, तकरीबन 12 कलर हैं जिसको आप मल्टीपल तरीके से चेंज कर सकते हैं। ये जैसे कि अगर आपको हमारी प्रोडक्ट पसंद आई है तो आप हमारी प्रोडक्ट बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए 3 नंबर हैं जिसके ऊपर आप कॉल या मैसेज करके जब भी चाहें प्लेस कर सकते हैं अपना ऑर्डर। और फर्दर जो अगर आप फिजिकली प्रोडक्ट हमारी देख के बाय करना चाहें तो आप आ सकते हैं हमारे पास शॉप नंबर 10 कंप्यूटर ओनिस खान प्लाजा मुल्तान कैंट। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह हाफिज़।